खाना खाने के बाद यानी भोजन करने के बाद अगर 2 लौंग को अपने मुंह में रख कर चूसते हैं तो मुंह की बदबू आनी दूर हो जाती है और साथ में ही सांसों की दुर्गंध भी दूर हो जाता है। शरीर में कब्ज की दुर्गंध, लार और मुंह की दुर्गंध को दूर करने के लिए इसका उपयोग किया जाता है। अगर किसी व्यक्ति को छाती में कफ सूख गया हो, निकल ही नहीं रहा, तो उसे निकालने के लिए अगर अपने मुंह में हम लौंग को रख कर चूसते हैं तो कफ बहुत आसानी से निकलना शुरू हो जाता है।